बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनार के तिब्बी फ़वाइद। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अनार को उसके अंदरूनी छिलके के साथ खाओ क्योंकि मैदे को साफ़ करता है। अल्लामा इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जहाँ अनार के फ़ायदे हैं कि वो मैदे को साफ़ करता है, वहीं ये भी फ़ायदा है कि वो पुरानी खांसी के अंदर बहुत मुफीद है। अल्लाह हम सब की सेहत और आफ़ियत तंदुरुस्ती अता फरमाए, हर तरह की मुश्किलात से हम सबको महफूज फरमाए। आमीन।